पुलिस ब्रुटैलिटी टुडे. ओके दैट्स द टॉपिक राइट. श्योर वी कैन डिस्कस दैट. ओके थैंक्स. या वी कैन बिगिन नाउ. All right. Good evening, everyone. Namaskar. Welcome to the recurring series of Satyagraha Talk series, Voices from Punjab and Haryana in the context of the farmers movement. As the protests against the farm bills rages on and moves swiftly with their demands for nothing less than repeal of the farm bills, today we have gathered here to discuss a very important aspect of the farmer movement, which is about before even the farmer movement had started, and as and when the farmers had, you know, approached Delhi near its borders, is a matter of police brutality and how the police has handled these movements, and how does there's a crackdown on dissent and there's a crackdown on the farmer movement. So one of the interesting aspects and one of the crucial things that need to be considered is basic fundamentals and core tenets of criminal jurisprudence and basic principles of criminal law that is supposed to uphold human rights. Now, police brutality, proportionality of force that is used on protesters and dissenters who are protesting on public spaces. Hame sab pata hai ki this is not something that is an alien concept. This is something that is very much related to the whole, the way in which the framework within which the protests are done. And it is very much, you know, something that aggravates the whole situation, something that gives motivation for the protests to carry out. And this is something that will tell us about the use of state-sponsored force onto the peaceful protesters. And this is from a strong legal point of view as well. You know, the case laws, the law around this, the law over this, registration of FIRs is something that will be taken up during this discussion as well. That why are, you know, FIRs lodged against innocent peaceful protesters or people who are associated with the cause of resisting the farm bills? And what are the legality of these FIRs? What is the basis of charging those people with those, you know, crimes and with those offenses that are laid down in the Indian Penal Code? And also with that, the speakers would be talking about and deliberating upon the instances of police brutality, the pattern in those police instances of police brutality. What does this say about the response of the government? What does this say about the all-over scenario of the protest movement? And what does this say about a democracy as it stands now today? With a few days to go in for, you know, the Republic Day, what does this say about the norms of criminal law and the principles of democracy? So this is exactly what we are trying to, you know, discuss and enlighten the people about this harsh reality about what the protesters and the peaceful dissenters have to go through. So over to Mr. Bobby and Mr. Ankit, who can take this conversation forward and invite the speakers for today's panel discussion. Hi. Hello. Yeah, am I audible? Hello. Yes. Yes, you are. You are audible. Okay, I think we can start with the poem with Mr. Onkar Teje. I think that has become the pledge of our session. So I request Onkar Teje to please say a few lines of his poem, beautiful poem. हाँ जी हेलो सत श्री अकाल जी सारे नु जी सत श्री अकाल जी हाँ जी मैं चलो लगे जी सुनाउन ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੋਇਮ ਹੈ ਨਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਚੰਗੇ ਦਿਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਮੋਦੀ ਹੋਰੀ ਵੀ ਚੰਗੇ ਦਿਨ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਇੱਕ ਲਿਖੀ ਸੀਗੀ ਪੋਇਮ ਮੈਂ ਉਹ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ
ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਬਸ ਕੱਢ ਰਿਹਾ ਜੀ ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਖੋਲ ਰਿਹਾ ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਲੜਾਈ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਜੀ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਹੋਲਡ ਰੱਖਿਓ, ਹੁਣੇ ਮੈਂ ਲੱਗਿਆ ਸੁਣਾਉਣ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਡੋਬਤੀ ਜਵਾਨੀ, ਹੁਣ ਕਰਕੇ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਸ ਰੋਲਦਾ ਕਿਸ਼ਾਨੀ, ਵਿਜੇ ਮਾਲਿਆ ਫਰਾਰ ਹੋਇਆ ਪੈਸਾ ਲੈ ਕੇ ਸਾਡਾ, ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੰਬਾਨੀ ਤੇ ਅੰਡਾਨੀ, ਨੋਟਬੰਦੀ ਕਰ ਕੀਤਾ ਖੱਜਲ ਖੁਆਰ, ਫਿਰ ਆਇਆ ਸੀ ਕਰੋਨਾ ਲੋਕ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਤਾੜੇ, ਹਾਲੇ ਜ਼ਖਮ ਪੁਰਾਣੇ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਲੇ ਨਾ, ਆ ਅੱਛੇ ਦਿਨਾਂ ਨੇ ਵਿਖਾਤੇ ਵੇਖੋ ਸਮੇਂ ਕਿੰਨੇ ਮਾੜੇ, ਅੱਛੇ ਦਿਨਾਂ ਨੇ ਵਿਖਾਤੇ ਵੇਖੋ ਸਮੇਂ ਕਿੰਨੇ ਮਾੜੇ, ਮੰਗੀਏ ਜੇ ਹੱਕ ਸਾਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਦੇਸ਼ ਭਗਤ ਵੀ ਦੱਸੋ ਸਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਸਤਿਕਾਰੇ ਨੇ, ਘੁੰਮਦੇ ਨੇ ਦੋਸ਼ੀ ਸ਼ਰੇਆਮ ਇੱਥੇ ਖੁੱਲੇ, ਗੱਭਰੂ 84 ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਮਾਰੇ ਨੇ, ਤੀਲਾ ਤੀਲਾ ਜੋੜ ਕੇ ਬਣਾਏ ਸੀਗੇ ਘਰ, ਲਾ ਕੇ ਸੀਖ ਤੁਸੀਂ ਵੱਸਦੇ ਉਜਾੜੇ, ਹਾਲੇ ਜ਼ਖਮ ਪੁਰਾਣੇ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਲੇ ਨਾ, ਆ ਅੱਛੇ ਦਿਨਾਂ ਨੇ ਵਿਖਾਤੇ ਵੇਖੋ ਸਮੇਂ ਕਿੰਨੇ ਮਾੜੇ, ਸਮੇਂ ਕਿੰਨੇ ਮਾੜੇ। ਬੈਂਕ ਦਾ ਵਿਆਜ ਪਹਿਲਾਂ ਖਾ ਗਿਆ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ, ਤੇ ਮਾਰੂ ਨੀਤੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਖਾਕ ਸਾਡੀ ਛਾਣ ਦੇ, ਮਰਦ ਦਲੇਰਾਂ ਦੀ ਆ ਕੌਮ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ, ਤਖ਼ਤ ਬਿਠਾ ਕੇ ਥੱਲੇ ਲਾਉਣਾ ਵੀ ਇਹ ਜਾਣ ਦੀ, ਡੰਡੇ ਨਾਲ ਹੱਕ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਵਿਖਾਉਣਾ, ਝੋਲੀ ਅੱਡ ਕੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕੱਢਦੇ ਨੀ ਹਾੜੇ, ਹਾਲੇ ਜ਼ਖਮ ਪੁਰਾਣੇ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਲੇ ਨਾ, ਆ ਅੱਛੇ ਦਿਨਾਂ ਨੇ ਵਿਖਾਤੇ ਵੇਖੋ ਸਮੇਂ ਫਿਰ ਮਾੜੇ। ਹਰ ਵਾਰ ਹੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਜੰਮੂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਵਿਸਾਰਿਆ, ਜਿਹਨੇ ਪੰਗਾ ਲਿਆ ਗਿਆ ਮੂੰਹ ਵਾਲੀ ਖਾ ਕੇ, ਅਣਖੀ ਆ ਕੌਮ ਨੀ ਪੰਜਾਬ ਕਦੇ ਹਾਰਿਆ, 2% ਭਾਵੇਂ ਸਾਡੀ ਆਏ ਆਬਾਦੀ, 2% ਭਾਵੇਂ ਸਾਡੀ ਆਏ ਆਬਾਦੀ, ਝੰਡੇ ਵੇਖ ਲਓ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਾਲੇ ਅਸੀਂ ਨੇ ਹੀ ਚਾੜੇ, ਹਾਲੇ ਜ਼ਖਮ ਪੁਰਾਣੇ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਲੇ ਨਾ, ਆ ਅੱਛੇ ਦਿਨਾਂ ਨੇ ਵਿਖਾਤੇ ਵੇਖੋ ਸਮੇਂ ਕਿੰਨੇ ਮਾੜੇ, ਵੇਖੋ ਸਮੇਂ ਕਿੰਨੇ ਮਾੜੇ। ਤੇ ਦੋ ਕੁ ਲਾਈਨਾਂ ਮੈਂ ਲਿਖੀਆਂ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਜਵਾਨੀ ਹੈ ਹਨਾ, ਚਲੋ ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਜ਼ਮੀਰਾਂ ਵੀ ਜਾਗੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਜਵਾਨੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਹੱਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਲੜਨ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕੁਝ ਲੈਣਾ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਧਰਨੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬੋਲੀਆਂ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਜੀ। ਵੇਖ ਲੈ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ ਜਵਾਨੀ, ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨੀ ਤੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਲਾਈਆਂ ਰੋਕਾਂ ਦੀ, ਆਰ ਪਾਰ ਵਾਲੀ ਹੁਣ ਹੋਣੀ ਆ ਲੜਾਈ, ਜਿੱਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਥੇ ਲੜਦੇ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਦੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਓਂਕਾਰ ਦੇ ਕੇ ਏਕੇ ਦਾ ਸਬੂਤ, ਕਹਿੰਦਾ ਓਂਕਾਰ ਦੇ ਕੇ ਏਕੇ ਦਾ ਸਬੂਤ, ਹਰ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕੋ ਬਸ ਮੰਗ ਰੱਖਿਓ, ਜਿੱਤ ਵਾਲਾ ਝੰਡਾ ਛੇਤੀ ਗੱਡ ਕੇ ਮੁੜਾਂਗੇ, ਬਸ ਹੌਸਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਜੰਗ ਰੱਖਿਓ, ਹੌਸਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਜੰਗ ਰੱਖਿਓ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਤੇ ਸਿਮਰ ਮੈਡਮ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੀ ਕਿ ਮੈਂ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਜੀਤ ਮੈਡਮ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹਾਂ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ, ਡਾਕਟਰ ਨਿਰਮਲ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਐਡ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ। ਓਕੇ, ਨਾਈਸ ਟੂ ਹੈਵ ਯੂ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੋਲਿਓ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ, ਹਾਂਜੀ, ਫੋਰ ਐਵਰੀਬਾਡੀ ਇਜ਼ ਇਨਵਿਟੇਸ਼ਨ, ਡਾਕਟਰ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਜੀਤ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਮਮ ਐਂਡ ਹੀ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਮਦਰਸ ਸਟੂਡੈਂਟ, ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫੋਰ ਦਿਸ ਇਨਥੂਜ਼ੀਆਸਟਿਕ ਪੋਇਮ ਐਟ ਦ ਵੈਰੀ ਰਾਈਟ ਮੂਮੈਂਟ ਦੈਟ ਰੈਵਰਬਰੇਟਸ ਥਰੂ ਆਰ ਸਪਿਰਿਟਸ as our hearts and soul lies with the farmers cause. Thank you so much, Unkar. Thank you. At this point, as Mr. Surveet Bhavi ji has also joined in, we can take forward the discussion on the the instances of FIR registrations and what is the on ground reality and how are these cases being filed in a haphazard manner and proceeding on. One of the persons had put some pictures in the group as well about registration of FIRs and instances of police brutality. So somebody who has the on ground information or who has handled with such a case or knows about it or has some information,
May I? Yes, yes. Yes, ma'am. Yes. So I'm practicing in the High Court, Chandigarh. So what I have received information through newspaper and social media that there is a FIR registered in Hoshiarpur that was under section 307. Of course, there was a other sections also that they trespassed into the house of the that BJP leader and through cow dung there. So it could be a FIR only a nuisance. So they have added exaggerated FIR has been registered under section 307, 153, a waging war against the nation. That is not to be done. So it is an atrocity. So they want that the person, otherwise the other sections are only bailable sections. Had that FIR been simple FIR against the crime which was committed by the individual, the policeman can take the bail in the police station only. So exaggerated FIRs are registered to demoralize the people so that it may have effect on the protest of this Andolan also to derail the Andolan. So these things are being... Yes, yes, yes. So these are the pressure tactics on people that people should not join the protest. But I think people are ready there. They have there in their mind that they have taken too much for the last 25 years, whatever political party is coming. So they were thinking that they are rams and goats. So people are woke up. So I think that 307 has been deleted. Ma'am, actually, there's a certain request from the audience's side coming that, I mean, I can understand what you're talking about because I myself am a final year law student at Punjab University and you're a practicing advocate, but people don't know about the sections that we're talking about. So if you can explain in detail what's cognizable, bailable, non-bailable, and what are these sections that people are being charged with? You know, that would make it easy for everybody to understand. So I would just like to bring in everybody's attention that ma'am is like telling you the sections and what are these offenses and how the elements of these offenses are not being fulfilled as per the facts that are there on the ground. So please pay attention. Can I speak in Punjabi? Or it should be in English only. Yes, yes, ma'am. Punjabi, Hindi, English, any language. No, which people I'll convert it to for the better understanding. No, I have Hindi, Punjabi is good, ma'am. All right. Section 307, they have added that section, hai, attempt to murder. ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਾਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮਾਰਨ ਦੀ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸੈਕਸ਼ਨ ਲਾ ਤਾ ਉਹ ਬਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਅਸੀਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵੀ ਦੇਖੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੈਕਸ਼ਨ 153 ਲਗਾਇਆ ਜੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਕਸ਼ਨ 153 ਹੈ ਡੈਟ ਯੂ ਆਰ ਵੇਜਿੰਗ ਏ ਵਾਰ ਅਗੇਂਸਟ ਦ ਨੇਸ਼ਨ ਡੈਟ ਆਈਲ ਜਸਟ ਰੀਡ ਆਈ ਐਮ ਇਨ ਮਾਈ ਆਫਿਸ ਓਨਲੀ ਸੈਕਸ਼ਨ 153 that tusi kise cheez nu provocate kar rahe ho te riots waste so edan di utthe koi vi gal nahi hoi jehdi 153 a promoting enmity disharmony jehdi hai do communities de vich disharmony create karni edan da te koi hai hi nahi hai itthe aur edan da issue punjab ch hega hi nahi hindu sikh da issue punjab ch hun tak nahi hega par agge je ho je mainu kuch pata nahi ki e forces kar riyan ne ਪਰ ਹਲੇ ਤੱਕ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਸੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰੋਂਗਲੀ ਜਿਹੜਾ ਇਨਵੋਕ ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਜ਼ਾ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ 5 ਸਾਲ ਦੀ ਹੈ ਤੇ 307 ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਅਪ ਟੂ ਲਾਈਫ ਮਤਲਬ ਉਮਰ ਕੈਦ ਤੱਕ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੇ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਸੈਕਸ਼ਨ 427 ਡੈਮੇਜਿੰਗ ਅਬਸਟਰਕਟਿੰਗ ਉਹ ਸਾਰੇ ਸੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗੇ ਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਇਨਵੋਕ ਕੀਤੇ ਆ ਸੈਕਸ਼ਨ ਤੇ ਉੱਥੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਨਾਰੇ ਲਾਏ ਇਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਸ ਗੁੱਸਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹ ਲੀਡਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿਸਾਨ ਉੱਥੇ ਠੰਡ 'ਚ ਮਰ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਪਿਕਨਿਕ ਮਨਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਰੋਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ 107 151 ਇਨਵੋਕ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਸੀ 157 ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਐਡੇ ਸਭ ਤੋਂ ਹਾਰਸ਼ ਸੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਉਹ ਲਗਾ ਕੇ ਤੇ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੋ ਮੈਮ ਐਗਜੈਕਟਲੀ
these are like laughable, seriously, because how do you say attempt to murder for a peaceful, you know, peaceful protesters who are just there and causing no public nuisance? They are in fact proving to be like they are practicing more sanitation and hygiene than maybe ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਕਟ ਵੀ ਰੋਂਗ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਗੋਏ ਦੀ ਟਰਾਲੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਦੈਟ ਵਾਸ ਆਲਸੋ ਰੋਂਗ ਔਨ ਦੇਅਰ ਪਾਰਟ ਇਹ ਉਦਾਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ ਪਰ ਜੇ ਉਹ ਕੀਤਾ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਇੰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਹੀਨੀਅਸ ਕ੍ਰਾਈਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਸੈਕਸ਼ਨ ਲਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਕਰ ਦੋ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਦੀਸ ਆਰ ਲਾਈਕ ਦ ਬੇਸਲੈਸ ਚਾਰਜਸ ਐਂਡ ਸਮਬਡੀ ਫਰਮ ਦ ਆਡੀਅੰਸ ਇਸ ਆਸਕਿੰਗ ਵੈਦਰ ਦੇ ਹੈਵ ਬੀਨ ਚਾਰਜਡ ਇਨ ਵਿਚ ਸਟੇਟ ਐਂਡ which state police has the Delhi police filed these charges in which state are these? No. This is Hoshiarpur police in Punjab. Okay. So for the audience, like these are the, like the legal terms, for example, like you said, public nuisance and attempt to murder, and then section 307 and all other provisions. Inna de jo legal authorities and the legal literature which says that there has to be a fulfillment of certain elements, certain instances that qualifies ki achha ek crime hoya hai, and that is what makes you know, the police officer to include this in the FIR, and then thereupon when the magistrate files you know, the charges. But that is not what the case is. So we want to have your views, ma'am, on the abuse of power and, you know, those kind of concepts that are basically playing out right now in these conversations. Haan ji, abuse of power ta ede ch hega ya. It means ke jehda oh BJP da leader hai ohdi puri say hegi si utthe local police te oh SSP te ohne 307 jehdi hai invoke kar ditti, that is abuse of power, that is wrong on the part of police de behalf te vi galat hai, unna nu hi pata hai, unna ne IPC unna de kol hundi hai, police station thane ch munchi kol sara kuch hunda hai, IPC CRPC vi kede section invoke hone chahide hai, tan vi unna ne this is on the face of it jada eh hai abuse of power hega. ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਕਿ 307 ਤੇ ਬੰਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਇਜ਼ ਨਾਟ ਮੇਡ ਆਊਟ ਐਟ ਆਲ, ਨਾਓ ਇਟ ਹੈਜ਼ ਕਮ ਇਨ ਦ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰ ਆਲਸੋ ਔਨ ਦ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਕਿ 307 ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਲੀਟ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ. ਹੁਣ ਬਾਕੀ ਸੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ 153 ਏ ਹੈ, ਡਿਸਹਾਰਮੋਨੀ ਕਿ ਦੋਨਾਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਚ ਹਿੰਦੂ ਸਿੱਖ ਚ ਕ੍ਰੀਏਟ, ਉਹ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਹੈਗਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਇਹ ਆਪਣਾ ਰੋਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਲੀਡਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਚ ਪਿਕਨਿਕ ਮਨਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੂੰ ਵੀ ਦੇਖ ਲੈ ਵੀ ਉੱਥੇ ਮੀਂਹ ਵਿਚਾਰੇ ਠੰਡ ਚ ਰੋਜ਼ ਦੋ ਕੈਜੁਅਲਟੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਦੋ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਪਿਕਨਿਕ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹੋ. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੋਸ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਲਈ, ਤੇ ਪਰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਨਾ ਸੀ ਇੱਕ CRPC ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ 107-151 ਦਾ ਕਲੰਦਰਾ ਫਾਈਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ for breach of peace or something like this, par edda da unna ne kita hi nahi, te sab ton harsh FIR, it is totally abuse of power. Te ik hor ik singer te vi hoyi hai, par oda main gana suniya hai pehle koi November cha aaya siga, that song was also not giving koi acha message nahi de reha si, oh Shiri Brar, par ode te hun FIR is karke sare lokan nu motive, oh kende ki eh vi motivated hai ke oh ladke ne oh singer ne ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਕਿਸਾਨ ਐਂਥਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ. ਇਹ ਤੇ ਅਬਿਊਜ਼ ਆਫ ਪਾਵਰ ਤੇ ਹੋ ਹੀ ਰਿਹਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡੀਮੋਰਲਾਈਜ਼ ਕਰੋ. ਬੀਜੇਪੀ ਪੂਰਾ ਰੂਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ 'ਚ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ. ਉਹ ਸਿੰਗਰ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਰੈਸਟ ਕਰ ਲਿਆ, ਪਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸ ਸੌਂਗ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੀਤਾ ਉਹ ਡੈਟ ਵਾਜ਼ ਇਨ ਨਵੰਬਰ. ਸੋ ਹੁਣ ਉਹ ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਂਥਮ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨ ਐਂਥਮ ਉਹਨੇ ਕੱਢਿਆ ਹੈਗਾ ਉਹ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਹਫਤਾ ਪਹਿਲੇ ਕੱਢਿਆ. ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਵਾਟ ਦੇ ਟ੍ਰਾਈਂਗ ਟੂ ਡੂ ਇਜ਼ ਦੇ ਆਰ ਟ੍ਰਾਈਂਗ ਟੂ ਗਿਵ ਅ ਸੈਪਰੇਟਿਸਟ ਐਂਗਲ ਟੂ ਇਟ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਐਂਡ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਐਟ ਆਲ ਜਿਹੜਾ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਨਸਟੈਂਸ ਆਫ ਦਿਸ ਇਨਵੋਕਿੰਗ ਦ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨ ਆਫ ਵੇਜਿੰਗ ਅ ਵਾਰ ਅਗੇਂਸਟ ਦ ਸਟੇਟ ਇਟ ਰਿਕੁਆਇਰਸ ਅ ਵੈਰੀ ਹਾਈ ਥ੍ਰੈਸ਼ਹੋਲਡ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਐਟ ਆਲ ਸੈਡਲੀ. In our democracy, what is being done is that it is being confused with a simple dissent, simple opposition towards anything the government does is confused with, you know, you're waging a war, which is something that is of a colonial times, the British, the time their laws may hai. ਇਹ ਦੋਨਾਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਚ ਰਾਇਟਸ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਇਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ. ਗਰਾਊਂਡ ਰਿਐਲਿਟੀ ਤੁਸੀਂ ਆਣ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਇਸੇ ਪੰਜਾਬ ਚ ਜਿਹੜੇ ਆ ਹਿੰਦੂ ਸਿੱਖ ਇਕੱਠੇ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ,
ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਗਰੁੱਪਸ ਹੈਗੇ ਆ ਸਾਰੇ, ਐਵਰੀਬਾਡੀ ਇਜ਼ ਕੰਡੈਮਿੰਗ ਦਿਸ ਕਿ ਇਹ ਹੋ ਕੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਰਦੀ ਨਾਲ ਕਿਸਾਨ ਮਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਪਿਕਨਿਕ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਤੇ ਉਹ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਅੱਜ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਸੁਣ ਰਹੇ ਸੀ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਲੀਡਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਹੈਗਾ ਜਲੰਧਰ ਦਾ ਗਰੇਵਾਲ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੂੰ ਏਦਾਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਮੀਡੀਆ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹਿੱਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਹੁਣ ਲੀਡਰਾਂ ਦਾ ਪਾਰਟੀ ਹਿੱਤ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਪਬਲਿਕ ਹਿੱਤ ਬਾਅਦ ਚ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁਣ ਕੇ ਭੇਜਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਇੰਟਰਸਟ ਨਹੀਂ ਆ। ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਆ ਹੋ ਰਿਹਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰਾਈਜ਼। Yes, that's a very important thing that you said about the trust that each member of the public has in their political leaders, you know, which is being betrayed each day with this apathetic pattern of behavior. So at this point, like Mr. Mavi ji will highlight on how the state's response is, the counter charges that are being filed, and how is like the, you know, how are these cases basically proceeding on. So Mavi ji, are you here with us? Yes, you are here. You can unmute yourself and you can shed light on this aspect. Hi. Sashrikal ji, saryan nu. Hello. Sashrikal Mavi ji. Will it be fine je main koi gal nahi video on karni zaruri nahi hai. Is there a technical glitch? ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਥੋੜੀ ਕਿਆ ਬਿਲਣਾ ਠੀਕ, ਮੈਂ 5 ਮਿੰਟ ਤੱਕ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਇਸ ਟੌਪਿਕ ਤੇ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸਪੀਕਰ ਨੂੰ ਲੈ ਲੈਨੇ ਆਪਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਜਸਟ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਦੈਟ ਦ ਇੰਟਰਨੈਟ ਇਜ਼ ਰਾਈਟ ਵੈਨ ਯੂ ਸਪੀਕ ਐਂਡ ਦੈਨ ਅਦਰ ਪੀਪਲ ਸਪੀਕ ਰਾਈਟ। ਮੀਨਵਾਈਲ ਵੀ ਵਿਲ ਟੇਕ ਅਨਦਰ ਮੋਰ ਦੈਨ 10 ਮਿੰਟਸ। Simran, I have a question. Yes. Basically, मैं actually रोज travel करता हूँ यहाँ चंडीगढ़ से कालका, so यहाँ पे टोल पड़ता है हमारा जीरकपुर शिमला एक्सप्रेस हाईवे पे, तो वो टोल फ्री करवा रखा है मतलब हमारे किसान भाइयों ने, तो काफी अच्छा लगता है actually, कुछ पे नहीं मतलब फ्रीली मूव कर सकते हो विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन वगैरह। I just want to know कि ये लीगल है क्या टोल फ्री करवाना, बिकॉज लाइक गवर्नमेंट तो चार्जेस लेती थी बट ऐसे हमने फ्री करवा दिया, तो लीगली कर रहे हैं कि कुछ इसमें वो है। I think ma'am is the best judge to tell about this. I have actually not much knowledge about that is legal or not. Simran, I want to add my point as well with it. एक बेसिक सवाल है, सवाल ठीक है या गलत है? देखिए कुछ चीजें हमारे मतलब नेशन में कुछ थोड़ी सी समझ के बाहर की चीज है कि वेलफेयर स्टेट का काम होता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर भी देगा वो, जिसे वेलफेयर स्टेट, तो इंफ्रास्ट्रक्चर मींस मोस्ट इंपोर्टेंटली रोड्स। देन व्हेनेवर समवन बायज अ व्हीकल ही फाइल्स ही सबमिट्स रोड टैक्स दैट इज मेंट फॉर डेवलपमेंट ऑफ रोड्स। देन ये कुछ अलग से जो टॉल वगैरह होता है वो एक्सप्रेस एजेंट ऑल आई कैन अंडरस्टैंड, तो ये चीज भी साथ में जोड़ के देखी जानी चाहिए कि इसका मतलब मेरे हिसाब से कॉमन मैन की तरह से मैं सोचता हूँ कि रोड टैक्स जो मैं भरता हूँ उससे मुझे ओके ओके सड़कें मिलेंगी और बढ़िया सड़कों के लिए अलग से पे करना पड़ेगा, तो ये मेरा सवाल भी नहीं के साथ अंकित के सवाल के साथ जुड़ा हुआ है। थैंक यू। राइट, थैंक यू मैम। ऑल दीस क्वेश्चंस आर डायरेक्टेड टू यू नाउ, ओवर टू यू। जेड़ा इन्होंने टोल फ्री कराया, वैसे तो वो लीगली तो नहीं करा सकते बिकॉज़ उन्होंने मेंटेनेंस दा रोड्स दा लिया होंदा ठेका, दे कलेक्ट दिस रोड टोल टैक्स। अदरवाइज जेड़ा अदर पर्सन हैज रेज्ड द इशू दैट वी पे वी आर पेइंग रोड टैक्स एंड रोड टैक्स इज वेरी हैवी एज अकॉर्डिंग टू व्हीकल्स, वी कैन आल्सो गिव अ thought to raise it in the court that why they are charging road tax if we are to pay toll tax every time to cross the to go somewhere and cross the toll plaza. Otherwise it is illegal, but the farmers, they were doing in protest against the government, central government, so for the time being you enjoy, otherwise it is illegal. I think it is challenged in the high court also that it is causing loss to a state exchequer like this. Hello.
संदीप पांडे जी वांट्स टू से समथिंग. हाँ हाँ, इसमें अंकित ऐसा है कि ये जो टोल वाला सिस्टम है ये पहले भी होता था. ये जो अब जो ये मॉडर्न हाईवेज बन गए हैं, इसके पहले भी कहीं अगर नदी पे पुल बनता था तो गवर्नमेंट उस पे टोल लगाती थी. वो बहुत थोड़ा होता था, 10 रुपए 5 रुपए, और वो तब तक वसूला जाता था जब तक कि वो पुल के बनाने की कीमत नहीं अदा हो जाती थी, है ना. तो ये जो टोल प्लाजा बने हैं ये एक्चुअली वो जैसा हमारे सुरमीत जी ने कहा कि कायदे से तो जो हम रोड टैक्स देते हैं तो हमें ए फ्री पैसेज का अधिकार होना चाहिए, लेकिन ये जो पीपीपी मोड में, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड में, कुछ बड़ी कंपनियों को ये जो ऐसे हाईवे बनाने के लिए दिए गए हैं जिसपे सिर्फ चार पहिया गाड़ियां ही चल सकती हैं, तो इसमें भी यही अरेंजमेंट है. इनका सरकार के साथ ये कॉन्ट्रैक्ट है कि जब तक वो अपना कॉस्ट रिकवर नहीं कर लेंगी तब तक वो टोल ले सकती हैं, उसके बाद लेकिन वो टोल नहीं लेंगी. तो ये इनडेफिनेटली नहीं है. तो अगर एक शॉर्ट पीरियड के लिए वो अगर नहीं भी ले रही हैं तो वो तो अपना कॉस्ट रिकवर कर ही लेंगी बाद में. तो इसमें इलीगल कुछ भी नहीं है. और जैसा गुरशरण जी ने कहा, ये जो टोल के रेट लेते हैं बहुत हाई लेते हैं. कई बार क्या होता है कि ये जितनी कॉस्ट होती है वो हाईवे को बनाने की, उससे ज्यादा पैसा वसूल लेते हैं और उसके बाद भी ये लेते रहते हैं, क्योंकि प्राइवेट कंपनियों की और ब्यूरोक्रेट्स की और नेताओं की एक साठ गांठ होती है. तो उसमें सब एक दूसरे को फायदा पहुंचाते रहते हैं. तो ये आपका जो डीएनडी फ्लाईओवर वाला टोल प्लाजा है, यहाँ तो इनको बहुत सारी जमीन इसलिए दे दी गई थी कि वो उस पर अपने प्राइवेट मार्केट वगैरह डेवलप कर ले. तो लेकिन ये सारा जो अरेंजमेंट है वो तभी तक है जब तक वो अपनी कॉस्ट रिकवर ना कर ले. एक बार वो अपने प्रोजेक्ट की कॉस्ट रिकवर कर ले फिर वो टोल नहीं ले सकते. लेकिन देखा ये गया है कि ये चीजें बहुत ट्रांसपेरेंट नहीं होती हैं, जनता को मालूम नहीं होता है और जनता पैसा देती रहती है और ये लोग जो है वसूलते रहते हैं. तो ये थोड़ा ग्रे एरिया में है. ये लीगल इलीगल वाला जो है, इसमें क्लियरली इसको आप लीगल या इलीगल के उसमें नहीं रख सकते कैटेगरी में. Right. Thank you, sir, for your input. And I think Mr. Praveen has a question. I would request him that he can unmute himself and direct the question to the speakers. नहीं, मैं क्वेश्चन नहीं है. मैं बस संदीप पांडे जी की बात में जोड़ना चाहता हूँ कि इलाहाबाद में नैनी के पुल पर एक टोल प्लाजा चल रहा था. वो 10-15 सालों से या उससे भी लंबे टाइम से लगातार वहाँ पे टोल लिया जा रहा था. फिर किसी ने हाई कोर्ट में रिट की थी और फिर वो बंद किया गया वहाँ पे टोल लेना. तो बहुत लंबे समय तक उस पर लेते, मतलब उस पर टोल लिया गया और वो अपने पीरियड से कहीं ज्यादा लंबे समय तक उस पर टोल लिया गया है. तो ये एक एग्जाम्पल है इसका. ऐसा सही कह रहे हैं. और प्रवीण जी देखिए, जो पुराने पुल थे उस पर इसी तरह से पैसा लिया जाता था, 5 रुपए 10 रुपए. लेकिन अब तो आप देखिए, एक एक टोल प्लाजा पे कहीं पे 50, कहीं 100, कहीं उससे भी ज्यादा. अभी कल मैं लखनऊ आगरा एक्सप्रेस वे पे गया था कन्नौज तक, जो लखनऊ से सिर्फ 132 किलोमीटर है, और मुझे आने जाने का 355 रुपए देना पड़ा, जो मेरे करीब पेट्रोल की जो कीमत थी उसी के बराबर. तो ये तो एकदम लूट है. और दूसरी बात मुझे ये नहीं समझ में आती कि जैसे आप लखनऊ से आप जाएं मान लीजिए सीतापुर, तो रास्ते में दो टोल प्लाजा पड़ेंगे और दोनों अपना अपना पैसा वसूलते हैं. अरे भाई, आज कंप्यूटराइजेशन के जमाने में आप जहां एंटर कर रहे हैं, पहला जो टोल प्लाजा है वहां पे आप बता दीजिए कि आपको कहां तक जाना है और पूरा टोल वहां पे ले लेना चाहिए, और फिर आपको आगे वाले सारे टोल पे आपको फ्री पैसेज मिलना चाहिए. लेकिन ये मतलब 100 किलोमीटर के अंदर दो दो टोल प्लाजा हैं और दोनों पे लोगों को लाइन में लग के पैसा देना पड़ता है. तो ये तो बड़ी इनकन्वीनियंस है जनता के लिए और ये लूट भी है, क्योंकि ये जो कंपनियां हैं ये इतने ज्यादा इन्होंने टोल लगा रखे हैं. भाई, आप थोड़ा कम पैसा लीजिए, एक लॉन्गर पीरियड में अपना कॉस्ट रिकवर कर लीजिए. आपको जल्दी क्या है पैसा वसूल करने की. जी सर, आप और आप डाउन कर दिया है पहले. यही सवाल हम अडानी और अंबानी जी से भी पूछ सकते हैं कि क्या जरूरत थी आपको ये फॉर्म बिल्स की. आई थिंक सुमित मावी जी वांट्स टू कम फॉर, ही हैड अ लो इंटरनेट कनेक्टिविटी अ व्हाइल बैक, नाउ ही कैन कम इन एंड शेयर हिज थॉट्स.
So actually, Simran, I was walking through a street and there's so this sab kichad hua hai. तो मैं यहाँ से टीकरी आ रहा था तो रास्ते में रोड ब्लॉक में गलत रास्ते पे मुझे कैब छोड़ के चली गई. तो हाँ जी, मैं तो एक बात कर रहा था कि वो जैसे एक केस की बात अभी की गई कि वो कोर्ट में केस रेज किया गया कि वो टॉल ज्यादा पीरियड तक लिया गया है, तो क्या इन फ्यूचर ये भी किया जाना चाहिए कि जो ज्यादा पीरियड तक लिया गया तो वो कितना एस्टिमेट टोटल कितना मनी जो है एक्स्ट्रा चार्ज किया गया? Somebody with the input on this, and also we can also focus on the state's response on these FIRs. That was the whole context of the discussion. So we can also discuss in parts the toll matter as well as the FIR and the police brutality and the proportionality of force that is supposed to be used. I would like to add a few things. Not only these are not only police FIRs. उससे पहले आप देखिए कि जब बहुत दिन पहले खुद एक PIL जो इस प्रोटेस्ट के अगेंस्ट डाली गई तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये प्रोटेस्ट करना तो एक डेमोक्रेसी में कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, किसानों को हटाया नहीं जा सकता. तो शाहजहांपुर से आगे बढ़ते हुए टीयर गैस जिसे हम CS गैस कहते हैं उसकी शेलिंग की गई, लाठीचार्ज किया गया और टीयर गैस के वो जो शेल थे वो एक्सपायर्ड थे और शेल्स कैन कॉज परमानेंट ब्लाइंडनेस एंड हेमरेजेस एंड मिसकैरेजेस सिंस वहां पे अगर औरतें और बच्चे भी हैं तो ये कितना बड़ा ह्यूमन राइट्स वायलेशन, इतना हीनस क्राइम मैं कहूंगा. वो भी तब जब गवर्नमेंट जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया कह रहे हैं कि प्रोटेस्ट करना राइट है. तो ये एक चीज है जो मैं कह रहा हूँ दबाव बनाया जा रहा से भी ज्यादा डराया जा रहा है लोगों को. लोग प्रोटेस्ट पे यहाँ से वापस दौड़ जाएं और जो लोग और शामिल हो रहे हैं FIRs के जरिए कि उनको डराया जाए. तो दिस इज क्राइसिस ऑफ डेमोक्रेसी. राइट राइट. एंड ऑन दिस नोट यू रियली इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट मावी जी दैट यूजिंग एक्सपायर्ड स्टफ to you know demonize and sort of calm clamp down on the protesters and the protest sites, which is basically a peaceful scenario. And ma'am, Gulshan ma'am, I would like to have your take on the legal precedents jo case laws hain, if we can cite it for the audience here about landmark cases on use of police brutality or right of protest or how the Supreme Court of India has interpreted the constitutional and democratic right and the fundamental right to protest, something that is guaranteed under Article 19, and how till what extent is reasonable restriction? Yes, yeah. So about that. First, Simran, I'm not. I have been just told before 5 minutes to 7 that I'm to join this meeting, and I was not prepared for these things. Just I can otherwise say in democracy we can protest peacefully, and even it's our fundamental right to protest, and it is guaranteed under Article 14 to 21 also, because it is right to liberty also. They have also arrested people illegally, they have taken them and released them on other outskirts also. This had also happened here. And in democracy, only way of protest, only way to show our annoyance with the government is protest. And if it is peaceful, then they cannot stop this peaceful protest. Even Justice Bobde has also said that they have a right to protest. So if the protests are not allowed, then democracy is strangulated. So there is no constitution in the state. So totally a dictatorship will rule if the protests are not allowed, that too peaceful. Nobody is using any violence, nothing, not obstructing any passes or something like this. And they are not allowed to move towards Delhi also. You have seen they have been stopped at the borders. Right. So if they cannot declare, protesting as something as unconstitutional, illegal, yes, they will try other means.
other means that are available, legal means, using those routes to impact in their own way. So on this, Mr. Ankit, would you like to raise a question or rope in a speaker at this point who can elaborate further on this? I think we should hear, share what Maviji shared with us on the WhatsApp group. Let me just share my screen and the video which he shot live from the border. Yes, yes, yes. This is from which border? And I also have sent a picture which has been posted by Reuters, and you can see these seashells are supposed to be thrown to the sky so that they fall at that trigonometrical angle that they did blast before in the air and then create the smoke only. And you can see in the picture that those were aimed directly aimed at, like firing a bullet to someone standing in front of you. A paramilitary or a military guy is firing the bullets aimed at people. So this is like killing people. Yeah, actually, about that, Maviji, I saw a video being shared by BBC World, and I think our audience should also see what exactly what you're saying. Let me just take the liberty of sharing this 2-minute video.
जी मावी जी हाँ जी आई थिंक आई एम लूजिंग सिग्नल मेरी आवाज आ रही है हाँ जी तो जो जैसे हम पुलिस एट्रोसिटीज हमारा आज का टॉपिक है तो जैसे मैम सेड कि डेमोक्रेसी इज बीइंग स्ट्रैंगलाइज्ड ये तरीका means there's nothing left to be said now I would say कि ये सब चीजें videos पे हैं और हम कुछ ऐसे इरा में नहीं हैं कि कोई चीज न्यूज मीडिया सामने नहीं लाएगा कुछ चैनल कॉम्प्रोमाइज हो जाएंगे और it's so shameful कि mainstream मीडिया पे बहुत से चैनल्स का पूरा एक लॉबी है जिसमें ऐसा है कि दिल्ली में या उसके आसपास कुछ हो ही नहीं रहा है All is well in India. तो यही एक खास बात मुझे कहनी थी जी तो इसके बारे में बेटर बाकी सब लोगों को अगर कोई सवाल जवाब बचा हो तो ये वीडियो देखने के बाद तो कह सकते हैं इसमें मैं कुछ कहना चाहूंगा ये अंकित ने पूछा है कि protest is a democratic right then lathi charge tear gas water cannon is a state right और question mark उन्होंने लगाया है why every peaceful protest has to be dispersed तो इसमें मेरा ये कहना है कि देखिए ये तो गुरशरण जी ने बता दिया कि प्रोटेस्ट करना हमारा फंडामेंटल राइट है मतलब अगर हम पीसफुली अपनी बात को कह रहे हैं तो वो हमारा जो फंडामेंटल राइट है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का वो राइट का हम इस्तेमाल कर रहे हैं जब तक कि हम कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं क्रिएट कर रहे तब तक वो हमारा राइट है पीसफुली अपनी बात को कहना अब हमारी बात को अगर हमारी बात सरकार के खिलाफ है तो सरकार की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो उसको उस बात को सुने और जो हमारी जो भी ग्रीवेंस है उसको वो रिड्रेस करे लेकिन अगर सरकार दमन का सहारा लेती है गोली चलाती है या जो जिस तरह की हम देख रहे थे लाठी चार्ज या टीयर गैस वगैरह हो रहा है वाटर कैनन कर रहे हैं तो ये गलत है और आपको मैं ये बता दूं और देखिए ये डिपेंड करता है जो भी जो जो भी पावर में है उसकी सेंसिटिविटी पे तो तमाम तरह के लोग जो पावर में पहुंच जाते हैं उनके अलग अलग तरीके होते हैं डील करने के प्रोटेस्ट से या डिसेंट से लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जो हमारी सोशलिस्ट पार्टी के फाउंडर भी रहे और ऐसा माना जाता है कि महात्मा गांधी के बाद इंडिया के सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉलिटिकल थिंकर थे तो उन्होंने बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रिंसिपल्स दिए हैं जैसे कि गरीब और अमीर के बीच में 10 गुना से ज्यादा का फर्क नहीं होना चाहिए और इस तरह की बातें और सप्त क्रांति की उन्होंने बात की थी जिसमें नर नारी समानता जब अभी फेमिनिज्म का कोई मूवमेंट नहीं था हिंदुस्तान के अंदर उस समय उन्होंने जेंडर इक्वालिटी की बात की थी तो उन्होंने एक बार केरल में जब सोशलिस्ट पार्टी की सरकार थी और जब वहां पे किसी प्रोटेस्ट पे वहां के चीफ मिनिस्टर ने गोली चलवा दी और 2 लोग शायद मर गए थे तो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने कहा कि हमारी सरकार को कोई अधिकार नहीं है कि वो पावर में रहे क्योंकि उसने गोली चलाई है लोगों के ऊपर डेमोक्रेसी के अंदर आप गोली नहीं चला सकते लोगों के ऊपर तो ये डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जो बहुत एक इवॉल्व पॉलिटिकल थिंकर थे उनका मानना था कि डेमोक्रेसी के अंदर आप रेप्रेसिव मेजर्स खास करके पीसफुल प्रोटेस्ट पे आप इस्तेमाल नहीं कर सकते अगर आपको क्रिमिनल से डील करना है अगर आपको आतंकवादियों से डील करना है तब बात दूसरी है तब तो आप वायलेंस का इस्तेमाल अगर आपको जरूरत पड़ेगी तो करना पड़ेगा और बहुत सारे इस देश के अंदर लोग एनकाउंटर में मारे जाते हैं जो जो होता
होता तो होना तो ये चाहिए कि अगर कोई क्रिमिनल या कोई आतंकवादी अगर पुलिस के ऊपर हमला करे तब पुलिस गोली चला सकती है, लेकिन कई बार हमारे देश के अंदर फर्जी एनकाउंटर होते हैं जिसमें हमारे हमारे स्टेट में जो इस समय मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उनकी एक ठोक दो पॉलिसी है। उनका कहना है कि हम क्रिमिनल्स को ठोक देंगे, यानी कि हम सीधे गोली चला के उनको मार देंगे, तो ये इल्लीगल है। अभी उन्होंने कुछ दिन पहले ये भी कह दिया था मंच से कि जो लव जिहाद करेगा हम उसका राम नाम सत्य कर देंगे, तो ये तो सीधे सीधे आप डेथ थ्रेट दे रहे हैं। तो ये डेमोक्रेसी के अंदर ये चीजें जायज नहीं है कि पुलिस या गवर्नमेंट सीधे सीधे लोगों को मारने की बात करे या गोली चलाए या रिप्रेसिव मेजर्स का इस्तेमाल करे पीसफुल प्रोटेस्ट पे। पीसफुल प्रोटेस्ट से डील करने का एक ही तरीका है और वो है डायलॉग, और डायलॉग से आप इशू रिजॉल्व करना चाहिए। तो गवर्नमेंट रही है वो इल्लीगल है सारा। जी सर, राइट सर, बिफोर आई लीव आई जस्ट वांट टू गिव माय पार्टिंग थॉट्स दैट एब्सोल्युटली राइट संदीप सर, एंड थैंक यू फॉर लाइक ब्रिंगिंग इट दिस फैक्ट्स दैट नाउ इट इज लाइक बीइंग डन इन ओपन डेलाइट। It's not even condescending or secretive in any manner. It's very, very out there, glaring. And it is a reality that we have to live with it, that what Mr. Mavi is exactly saying and what he's depicted through the visuals that he's captured. That's exactly Simran, what it is. Simran, I want to add one thing, that yes. 550 years ago, when Guru Nanak Dev was here, he called Babar Jabbar. He was doing atrocities and he dared to say him. And he also said, Raja si mukaddam kutte. Like, jeda raja, jeda hai, oh, je apni parjanu nahi khush rakh sakda, te oh, edda oh, maar nahi sakda. Odo bhi right si ga bolan da, te onna ne bolya. Par edda niya atrocities nahi hoya. Hun bhi ye peaceful loki ho, te keh rahe saada dialogue na saada hal karo. ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਕਿਸਾਨ ਲੀਡਰ ਸੀਗੇ, ਪੰਜ ਛੇ ਜਾਣੇ ਉੱਥੇ ਦਿੱਲੀ ਗਏ ਪਹਿਲਾਂ 2 months ਅਗੋ, ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਤੇ ਦ ਸੈਂਟਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਅੰਡਰਮਾਈਂਡ ਦੈਮ, ਤੇ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਸੈਕਟਰੀ ਅਗਰਵਾਲ ਜਿਹਾ ਭੇਜਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ, ਤੇ ਉਹ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ ਜੇ ਉਦੋਂ ਹੀ ਇਹ ਮਿਨਿਸਟਰ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਤੇ ਇੰਨੀ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ। ਇਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਰਵੱਈਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬੜਾ ਹੀ ਗਲਤ ਹੈਗਾ। अच्छा मैं ये पूरा करना भूल गया कि डॉक्टर लोहिया ने जब अपनी सरकार को, उनकी पार्टी की सरकार को कहा कि आप इस्तीफा दे दीजिए क्योंकि आपने गोली चलाई है प्रोटेस्ट के ऊपर, तो मुख्यमंत्री इस्तीफा देने को तैयार नहीं था, तो पार्टी स्प्लिट हो गई। लेकिन डॉक्टर लोहिया को इस बात से कोई फर्क नहीं था, उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं है। राइट दैट हाँ, लेकिन सर ऐसे पॉलिटिशियंस नहीं है अब। Everybody is ऐसे हो जाए तो क्या है, हमारा देश तो यही जन्नत बन जाएगा। पंजाब में भी नहीं है सर, सब अपने घर पाल रहे हैं, ऐसे नहीं मिल रहे हमें। जी जी आपकी बात सही है, ये बहुत अनफॉर्चुनेट बात है, लेकिन जो सही पॉलिटिक्स है वो यही है कि आपको जो प्रिंसिपल्स हैं उसके साथ खड़े रहना चाहिए। बिल्कुल, डेमोक्रेसी के अंदर कोई भी आपको जबरदस्ती या इस तरह की चीज का इस्तेमाल लोगों के ऊपर नहीं करना चाहिए। राइट तो अगर कुछ टाइम हो तो अगर किसी को और कोई बहुत जरूरी बात नहीं कहनी हो तो मैं आज हमारा जो काम का क्षेत्र है हरदोई डिस्ट्रिक्ट लखनऊ से बगल, वहां पे एक घटना हुई है उसके बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं क्योंकि वो भी किसानों से जुड़ी हुई है। और तो मैं अपनी बात रखूं या किसी और को कुछ कहना है? सर मेरा एक क्वेश्चन था कि आपने बताया कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन होती है। जी बोलिए। हाँ जी, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन होती है तो गवर्नमेंट थोड़े स्ट्रिक्ट मेजर्स लेती है, जैसे कि टियर गैस कैनन वगैरह, तो वो कहीं ना कहीं तो गलत है ही है क्योंकि वो पीसफुल प्रोटेस्ट को वो ऐसे डिस्पर्स कर रहे हैं। बट हम बात करते हैं सोशल एक्टिविस्ट की, जो हमारे काफी पिछड़े हुए क्षेत्र है जैसे झारखंड मध्य प्रदेश वगैरह में काम करते हैं, एंड उनके ऊपर कहीं ना कहीं हम देखते हैं UAPA लॉ लग जाता है क्योंकि वो दे आर वर्किंग फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द माइनॉरिटीज ऑफ द दलित, मतलब पिछड़े हुए सेक्शन के लिए वर्क करते हैं, तो वो किस हद तक सही है, एंड वो लॉ है क्या एक्चुअली में UAPA लॉ? देखिए UAPA जो लॉ है वो उसमें
असल में उन्होंने इस तरह से बनाया हुआ है कि वो जो ज्यूरिसप्रूडेंस का सिद्धांत है कि जब तक आप गिल्टी नहीं प्रूव होते तब तक आप इनोसेंट माने जाते हैं, इसको इन्होंने पूरा उलट के रख दिया और किसी को भी ये एक्यूज बना देते हैं और ये मान लिया जाता है कि वो गिल्टी है जब तक कि वो इनोसेंट प्रूव ना हो जाए। तो इसका फायदा उठा के हमारे बहुत सारे जो साथी हैं जो इस समय बंद हैं यूएपीए लॉ के अंदर, जिसमें एल्गार परिषद वाला जो केस है और दिल्ली राइट्स वाला जो केस है, वो उनके खिलाफ गवर्नमेंट के पास कोई सबूत नहीं है कि उन्होंने कोई कोई क्राइम किया है, लेकिन बस उनके ऊपर ये आरोप लगा के कि वो वेजिंग वॉर अगेंस्ट द स्टेट या वो एंटी नेशनल एक्टिविटीज में लिप्त है, सिर्फ ये आरोप लगा के उनको गिरफ्तार करके जेलों में डाल दिया गया है और जब तक वो मुकदमा चलेगा नहीं, जब तक उनकी इनोसेंस प्रूव नहीं होगी तब तक उनको बेल नहीं मिलेगी। और ये तो आप देखिए, जो डॉक्टर विनायक सेन को जेल में डाला गया था उसमें एक चार्ज उनके ऊपर ये था कि उनके घर में माओइस्ट लिटरेचर पाया गया, तो जस्टिस मार्कंडे काटजू ने उनको बेल देते हुए कहा था कि जिस तरह से किसी के घर में अगर गांधी की ऑटोबायोग्राफी मिल जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि वो आदमी गांधीवादी है, उसी तरह से किसी के घर में माओइस्ट लिटरेचर मिल जाए तो आप ये नहीं कह सकते कि वो माओवादी है। तो आपके घर में कोई, अब तो माओइस्ट लिटरेचर छोड़ दीजिए, कहीं भगत सिंह की भी कोई किताब आपके घर में मिल जाए तो भी जो है पुलिस कह सकती है कि आप आतंकवादी हैं। तो ऐसा हुआ है उत्तर प्रदेश के अंदर। तो आपके घर के अंदर रेवोल्यूशनरी लिटरेचर हो या आप किसी बैंड ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर हो और आपने कोई क्राइम नहीं भी किया हो तो भी ये जो सरकारें हैं हमारी, और सिर्फ ये सरकार नहीं है, ये तो कांग्रेस के जमाने में ही शुरू हो गया था, ये लोगों को इस तरह के कानूनों में जो टेररिज्म से डील करने के लिए बनाए गए हैं उसमें लोगों को जेल में डाल देती है। आप देखिए केरल में एक हिंदू मुस्लिम ने शादी की तो उनका उनके मामले का इन्वेस्टिगेशन एनआईए करने लगी, जो बनाई गई है टेररिज्म से डील करने के लिए। तो ये इतनी उल जलूल चीजें इस समय देश के अंदर हो रही है कि इनोसेंट लोगों को जिन्होंने कोई क्राइम नहीं किया है, सिर्फ जैसा आपने कहा वो दलितों आदिवासियों के अधिकारों की लड़ाई लड़ते हैं या लड़ाई भी नहीं लड़ते हैं, वो सिर्फ इंटेलेक्चुअल हैं, वो फील्ड में भी नहीं है, वो सिर्फ इंटेलेक्चुअल हैं, वो सिर्फ लिखते हैं, सिर्फ भाषण देते हैं, ऐसे लोगों को भी उन्होंने इसमें इम्प्लिकेट करके जेलों में डाल दिया गया है। ये पूरा जो हो रहा है ये इलीगल है। ठीक है, थैंक यू सर। वैसे एक और क्वेश्चन था बट आई थिंक वो लंबा चला जाएगा। मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा है उसके बारे में, कम्युनिज्म के बारे में, सोशलिज्म के बारे में। अच्छा, पढ़ने में काफी अच्छा लगता है सुनने में कि जो कॉन्सेप्ट है कि वेलफेयर स्टेट होगी, सबको इक्वल राइट मिलेगा, इक्वल पे मिलेगी, कोई अमीर गरीब नहीं होगी, कोई क्लास नहीं होगी, बट स्टिल कम्युनिज्म को कहीं ना कहीं नेगेटिव कॉनोटेशन से देखा जाता है एंड सोशलिज्म को मतलब अच्छा देखा जाता है, बट इस काइंड ऑफ अ यूटोपियन थॉट मतलब अचीव करना आई थिंक कहीं ना कहीं डिफिकल्ट है। मतलब अगर आप, हाँ मतलब अगर लंबा ना जाए सेशन भी, आई थिंक एंड होने वाला 8 बजे, सो वी कैन टेक इट मोर। इस पे हम फिर कभी बात कर लेंगे, लेकिन अंकित भाई आपको ये बता दें कि दुनिया में जो सबसे अच्छे सिस्टम्स काम कर रहे हैं, जैसे आप एजुकेशन को ले लें तो कॉमन स्कूल सिस्टम फ्री गवर्नमेंट फंडेड गवर्नमेंट रेगुलेटेड ही ऐसा सिस्टम है जिससे कि 99% बच्चे लिटरेट हो पाते हैं, और ये उन सारे देशों ने लागू किया हुआ है जो कैपिटलिस्ट देश भी हैं, जैसे अमेरिका के अंदर भी हाई स्कूल तक की एजुकेशन फ्री है और कॉमन स्कूल सिस्टम है। अगर आप इंडियन सिटीजन के रूप में भी वहां जाएंगे तो आपके बच्चे की भी एजुकेशन फ्री होगी। तो जहां जहां पे अच्छे सिस्टम एस्टेब्लिश हुए हैं जिससे जनता को फायदा मिला है वो सारे सोशलिस्ट सिस्टम है। लेकिन हम इस पे आज नहीं बात करेंगे, हम फिर कभी बात करेंगे। हम आज आपके साथ शेयर करना चाहता था, मेरे जो काम का इलाका है यहाँ से 60 किलोमीटर दूर हरदोई में मेरा एक छोटा सा आश्रम है, आशा आश्रम के नाम से, वहां पे पास में गांव है लाला मऊ मवई। वहां के गांव वाले 16 दिसंबर को मीटिंग थी, मैं गया, उन्होंने बताया कि गांव में खुले जानवर घूम रहे हैं और वो बहुत परेशान है क्योंकि ये जानवर उनके खेत खा रहे हैं, और जब से उत्तर प्रदेश में
हमारे गौ रक्षक लोग सक्रिय हो गए हैं और मॉब लिंचिंग वगैरह करने लगे हैं, तो अब लोग जो है जानवरों का बेचना खरीदना बंद हो गया है। तो गांव में जो बूढ़ी गायें हैं, बैल हैं और बछड़े हैं, जिनका अब किसानों के लिए कोई काम नहीं है, वो सब खुले घूम रहे हैं। और ये प्रॉब्लम तब से खड़ी हुई है जब से योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। तो इन गांव वालों ने मुझे बताया कि ये बड़ी प्रॉब्लम हो गई है। तो हमने 17 दिसंबर को एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हरदोई को ज्ञापन दिया कि आप उन जानवरों का कुछ कीजिए, और प्रदेश सरकार ने इनके लिए कई जगह गौशाला खोली है, और योगी आदित्यनाथ के कई एडवर्टाइजमेंट आप देख सकते हैं जिसमें वो गायों को कुछ खिला रहे हैं, तो उस पर बहुत पैसा बर्बाद हो रहा है। तो हमारे जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसने वेटरनरी ऑफिसर को कहा कि आप इन गायों को गौशाला में पहुंचवाइए। तो वेटरनरी ऑफिसर ने गांव वालों को बोला कि पहले तुम जानवरों को पकड़ो, मतलब उनके पास कर्मचारी भी नहीं है जानवरों को पकड़ने के लिए। गांव वालों ने 52 जानवर पकड़े। उसके बाद वेटरनरी ऑफिसर का आदमी आया, उसने हर एक जानवर को टैग लगाया, उनके कान में एक टैग लगाया। अब 52 जो है गाय बैल बछड़े पकड़े गए, सबको टैग लग गए। फिर वेटरनरी ऑफिसर ने कहा कि अब इनको गौशाला ले जाओ। तो उनसे पूछा गया कि गौशाला कैसे जाएंगी ये गायें, तो उसने कहा देखिए मेरे पास कोई पैसा नहीं है, आपको खुद ही ले जाना पड़ेगा। और दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ के, आप देख लीजिए अखबारों में और हर एक शहर में होल्डिंग्स लगी हुई है गौ रक्षा के नाम पे कि गायों को वो कुछ खिला रहे हैं। तो इतना पैसा विज्ञापन पे बर्बाद हो रहा है, लेकिन सरकार के पास इतना पैसा नहीं है कि वो गायों को गांव से गौशाला में पहुंचाने का इंतजाम कर सके। खैर गांव वालों ने एक गौशाला जो 1 किलोमीटर की दूरी पे थी वहां तो पहुंचा दी गाय, लेकिन दूसरी गौशाला 15 किलोमीटर दूर थी। 35 लोग 28 गांव जानवरों को लेके चले दिन में 1 बजे, 15 किलोमीटर चलने में शाम हो गई। जब उस गांव में पहुंचे पवाया भगवंतापुर, तो गांव वालों ने कहा कि भाई तुम यहाँ क्यों ले आए, यहाँ तो पहले से ही प्रॉब्लम है, यहाँ जो हमारी गौशाला है वो तो काम ही नहीं कर रही है, यहाँ कोई व्यवस्था नहीं है, और यहाँ जो जानवर लाए जा रहे हैं वो सब खुले घूम रहे हैं, हमारे खेतों को वो बर्बाद कर रहे हैं, तो आप इन जानवरों को ले जाइए। तो हमारे साथी राम प्रकाश ने वेटरनरी ऑफिसर को फोन किया, उसके बाद वेटरनरी ऑफिसर ने अपना फोन ऑफ कर दिया। फिर SDM को फोन किया गया कि भाई इनका क्या किया जाए गायों का, आपके वेटरनरी ऑफिसर ने कहा था कि इनको गौशाला में लाना है। तो SDM नाराज हो गया, उसने कहा कि वेटरनरी ऑफिसर ने मुझे बिना बताए कैसे इतना बड़ा फैसला ले लिया। उसने कहा देखिए अभी रात को तो मैं कुछ नहीं कर सकता, अभी आप इन जानवरों को वापस ले जाइए। अब आप सोचिए कि 15 किलोमीटर, 35 लोग, 28 जानवरों को पैदल लेके जाते हैं, अंधेरा हो जाता है, और उनसे SDM कह रहा है अब इनको वापस ले जाओ। तो खैर उनके पास कोई चारा नहीं था, क्योंकि वो पवाया भगवंतापुर गांव के लोग रखने को तैयार नहीं थे, तो वो 28 जानवरों को लेके पैदल फिर वापस चले। अब रास्ते में एक लोहंगापुर गांव पड़ा, वहां पे एक भारतीय जनता पार्टी का एक ऑफिस बेरर था ज्ञानेंद्र सिंह, वो निकल आया और उसने आओ देखा ना ताओ लोगों को पीटना शुरू कर दिया। तो लोगों ने उससे कहा कि भाई ये गाय हम वेटरनरी ऑफिसर के कहने पे पुलिस को हम बता के, उन्होंने पहले थाने में बता दिया था कि हम गायों को लेके जा रहे हैं, सब अथॉरिटीज को इन्फॉर्म करके हम गायों को लेके जा रहे हैं। तो उसने बल्कि अपने फोन से पुलिस से बात भी कराई उसकी, लेकिन उसके बावजूद वो उनको मारता पीटता रहा और जानवर तितर बितर हो गए। लोग किसी तरह से जान बचा के थाने पे आए। तो रात थी तो पुलिस ने कहा कि आप अगले दिन आइए, वो अगले दिन गए और 28 तारीख को थाने में एप्लीकेशन दी गई। उसके बाद से मैं खुद SDM संडीला से मिल चुका हूँ जो हमारी तहसील है। हम 1 जनवरी को जब सब लोग न्यू ईयर्स मना रहे थे, लेकिन पंजाब के और हरियाणा के किसान धरने पे बैठे थे बॉर्डर पे, तो हम लोग भी हरदोई में धरना कर रहे थे इस मुद्दे को लेके, और हम एडमिनिस्ट्रेशन से कह रहे थे कि आप FIR दर्ज कीजिए, लेकिन आज की तारीख तक कोई FIR दर्ज नहीं हुई थी। आज हमने लाला मऊ मवई गांव से, यहाँ के ये गांव वाले थे जिनकी पिटाई हुई, हम वहां से एक जलूस निकाल के थाने तक गए और हमने कहा कि आप FIR इसकी लिखिए, और अगर आप नहीं लिखेंगे तो अब हम एक कॉल देने वाले हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम हमारे पूरे स्टेट की है। और मैं इसका जिक्र इसलिए कर रहा हूँ
क्योंकि ये उत्तर प्रदेश के किसानों की बहुत बड़ी समस्या है कि उनके गांव में खुले गाय बैल बछड़े घूम रहे हैं जो उनके खेतों को बर्बाद कर रहे हैं, और सरकार जो है गौशालाओं पे खूब पैसा खर्च कर रही है विज्ञापन पे, लेकिन गौशाला चलाने के लिए वो पैसा नहीं खर्च कर रही है और जानवरों की कोई व्यवस्था नहीं है उसके पास उनको ठीक से रखने की। और ये हमने आज ऐलान कर दिया है कि 26 जनवरी को जब हरियाणा पंजाब राजस्थान के किसान दिल्ली में बैरिकेड तोड़ के दिल्ली में घुसेंगे तो उसी दिन हम लखनऊ को चारों तरफ से वो सारे किसान घेरेंगे जो जानवरों से परेशान है, और हम अपने अपने जानवर लेके हम लखनऊ पहुंचेंगे और हम कहेंगे कि अब हमारे मुख्यमंत्री जी जो विज्ञापन में गायों को खाना खिलाते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, लगता है उनके पास काफी पैसे हैं, तो इन सारे जानवरों को वो अपने घर पे रखें और इन जानवरों को वो खाना खिलाएं। तो ये 26 जनवरी का हमारा ऐलान है कि हम लखनऊ को जानवरों के साथ घेरेंगे और उन किसानों की आवाज उठाएंगे जो खुले जानवरों से परेशान है। मैं इतनी बात रखना चाहता था। सर बात प्रॉब्लम ये है कि ये लोगों ने भूल जाना है इलेक्शन टाइम में, उन्होंने पाकिस्तान हिंदुस्तान करके फिर आ जाना पावर में, चक्कर ये है ना, क्या करें, ये याद रखे ना कैसे तंग हो रहे हैं, कोई रखता ही नहीं है। So we are also running out of time. So I'll firstly thank all of the speakers, all of the panelists who I think took time from their busy schedule. And थोड़ी देर के लिए हमसे अपनी इन्फॉर्मेशन साझा करने आए, स्पेशली गुरशरण मैम, संदीप सर, सुमित जी। एंड कंक्लूजन एक्चुअली इस टॉक का यही निकलता है कि अभी तक हम डेमोक्रेसी, चलो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी हुई है, बट कहीं ना कहीं इम्प्लीमेंट नहीं हो पाई है हमारे देश में। हम कुछ भी अपनी बात रखना चाहते हैं सरकार के साथ, तो अगर हम सिंपली प्यार से बात रखें तो मानते नहीं है। जब कुछ चार लोग इकट्ठे होकर कुछ अपनी बात रखवाना चाहते हैं तो उनको तोड़ने की कोशिश की जाती है, या तो डंडे बरसाते हैं या पानी मारते हैं, जो कहीं ना कहीं इलीगल है, कॉन्स्टिट्यूशनली इट इज इलीगल। बट वही है कि मतलब आई थिंक दस्तूर है सोसाइटी का कि कुछ भी अचीव करने के लिए आपको मुश्किल का सामना करना पड़ता है। जैसे हमने आज ओंकार जी से शुरुआत की थी, उनकी पोईम में भी ये मोटिवेशन ही थी कि आप कुछ भी पाना चाहते हो तो पूरे जोश के साथ जब आप जाते हो, आपके ऊपर जितने मर्जी कोई अत्याचार करे, आपके ऊपर जुल्म करे, बट अगर आपका इरादा सही है, आपकी सोच सही है, तो लोग आपसे जुड़ेंगे और वो प्रोटेस्ट बहुत ही बड़ा बनता जाएगा, जैसे कि हम आज का फार्मर्स का प्रोटेस्ट देख रहे हैं। तो मैं संदीप जी से लास्ट रिक्वेस्ट करूंगा कि सिंस वो काफी एक्टिव है इन चीजों में अपनी बात को सरकार तक पहुंचाने के लिए, तो लास्ट में बस दो लाइने, एक मोटिवेटिंग थॉट हम सब के लिए कि हम भी अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं वो जूझते हैं अपनी बात रखने के लिए या हिचकिचाते हैं, तो वो हिचकिचाहट कैसे दूर करें और कैसे मोटिवेटेड रहे और कैसे नीडर बने अपनी बात रखने की। लास्ट कंक्लूसिव रिमार्क्स। नहीं, हमें लगता है कि हम वो काम कर ही रहे हैं, अगर हम ये इस फोरम पे भी आके अपनी बात रख रहे हैं ये 20-40 लोग, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये भी नहीं कर रहे हैं, तो हमें लगता है आप जो भी कर सकें हिंदुस्तान के अंदर डेमोक्रेसी को बचाने के लिए, अपनी आवाज बुलंद करने के लिए, खुल के बात को कहने के लिए, ये हमारा जो कंट्रीब्यूशन अलग अलग तरीके से हो सकता है। और मुझे बहुत खुशी है कि जो भी लोग यहाँ पे आके अपनी बात रख रहे हैं, कम से कम वो अपने राइट टू फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो दुर्भाग्य से हमारे देश के बहुत सारे लोग इस समय नहीं कर रहे हैं। और बहुत सारे तो ऐसे लोग हैं जो जानबूझ के सारी डिबेट को, सारे नैरेटिव को दूसरी तरफ मोड़ना चाहते हैं, मतलब जो एंटी डेमोक्रेटिक है। तो मुझे लगता है कि ये आप सब लोगों का स्वागत है कि आप इस पूरे, ये जो बड़ा एक आंदोलन चल रहा है किसानों का दिल्ली में, उसमें हम अपना एक छोटा सा कॉन्ट्रीब्यूशन इस प्लेटफॉर्म के तहत कर पा रहे हैं, और हमें उम्मीद है कि हम इसको जारी रखेंगे। और जो साथी, जैसे मुझे मालूम है कि यहाँ पे सुरमीत मावी जी और कई लोग हैं जो शायद बॉर्डर पे हैं इस समय, तो जो बॉर्डर पे जा सके उन्हें तो जाना ही चाहिए, और जो बॉर्डर में ना जा सके उन्हें अपने अपने इलाके में कुछ करना चाहिए, छोटे छोटे प्रोटेस्ट जो भी आप कर सकें। आप कुछ नहीं कर सके तो
किसानों के, अभी जैसे नया साल था, मेरे कुछ साथी न्यू ईयर के अब कुछ बैनर वगैरह लगाना चाहते थे अपने इलाके में बेस्ट विशेस के, तो मैंने कहा भाई किसान आंदोलन के समर्थन में आप लोगों को न्यू ईयर का विश कीजिए। तो इस तरह से जो भी आप करें उसमें कहीं ना कहीं किसानों की बात को इस समय लाएं, क्योंकि जो आंदोलन चल रहा है वो सिर्फ किसानों को बचाने की बात नहीं है, ये हिंदुस्तान के अंदर डेमोक्रेसी को बचाने की बात है। ये आंदोलन तय करेगा कि आगे हिंदुस्तान की दिशा वो डेमोक्रेसी को मजबूत करने वाली होगी या वो प्राइवेट कॉरपोरेट इंटरेस्ट को मजबूत करने वाली होगी। और कल हमने कन्नौज में एक कार्यक्रम किया था, वहां पे भी हमने इन कानूनों की प्रतियां जलाई, तो हमारे साथ हमारे साथी गौरव सिंह गए थे, उन्होंने बहुत अच्छी बात कही। उन्होंने कहा कि अगर आप समझना चाहते हैं कि ये सरकार जो कह रही है कि मंडी रहेगी, मंडी हम खत्म नहीं कर रहे हैं, तो ये उसी तरीके से है जैसे सरकारी स्कूल पहले एक जमाने में बहुत अच्छे हुआ करते थे, सरकार ने प्राइवेट स्कूलों को खुली छूट दे दी, तो सरकारी स्कूल तो है लेकिन उनकी हालत आप जाके देखिए क्या हो गई है, और जिसके पास भी थोड़ा बहुत पैसा है वो अपने बच्चे को प्राइवेट में भेज रहा है। तो उन्होंने कहा कि एकदम ठीक यही होने वाला है, सरकार कह रही है कि मंडी रहेगी लेकिन उसकी हालत हो जाएगी सरकारी स्कूल जैसी, और ये जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं ये सब आ जाएंगे जैसे आज इस समय के प्राइवेट स्कूल हैं, और इनका बिजनेस खूब चमकेगा, और जो सरकार की मंडी है वहां कोई जाएगा नहीं और वो अपने आप खत्म हो जाएंगी। तो ये मुझे लगता है पार्टिंग नोट ये है कि ये जो आगे की दिशा है इस देश में उसमें डेमोक्रेसी मजबूत हो, उसमें जनता की शक्ति मजबूत हो, या फिर वो रूल बाय द पीपल फॉर द पीपल ऑफ द पीपल हो, या फिर वो अडानी अंबानी का रूल हो और प्राइवेट कॉरपोरेट इंटरेस्ट जो है उसमें ज्यादा मजबूत हो, ये दिशा आगे तय होने वाली है इस आंदोलन से। इसलिए इस आंदोलन में हरेक को अपनी भागीदारी निभानी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू संदीप सर, थैंक यू एवरीवन। सो हम कल दोबारा इस समय 7 बजे सत्याग्रह सेशन चालू रखेंगे, और किसान के जो भी प्रोटेस्ट में चल रहा है उनके उनकी भावनाओं का सम्मान करते हुए उसको सामने रखा जाएगा। सो थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग हियर।